इस आदमी को सोने के लिए रेलवे ट्रैक से ज्यादा आरामदायक जगह मिली नहीं। ये वीडियो प्रयागराज का बताया जा रहा है, जहां एक आदमी रेलवे ट्रैक पर सिर पे गमछा और पीछे छाता लगाकर आराम से सो रहा है। इस बात का तो पता नहीं कि इसने सुबह सुबह क्या फूका था जो इसे सोने के लिए यही जगह पसंद आई, पर इतना जरूर समझ आ गया कि जो भी फूका टॉप क्वालिटी का फूका, क्योंकि हॉर्न बजाती ट्रेन की आवाज भी इसे सुनाई नहीं दी। बेचारे लोको पायलट को ही ट्रेन रोककर नीचे आना पड़ा और उसे जगाना पड़ा, फिर जाकर ट्रेन आगे बढ़ी। अगर आपको भी रात में नींद नहीं आती है तो इन्हें आप कांटेक्ट करके पूछ सकते हो कि आखिर वो जड़ी बूटी कहाँ मिलेगी जिसे फूक कर ऐसी बेहोशी वाली नींद आती है। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।